الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجلى في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموقات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن أولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء ما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا بنی اسرائیل کی تفسیر کے سلسلے میں گیارہویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے اور سلسلہ کلام یہ تھا کہ صاحبان نے ایمان کی تعریف ہی یہ ہے کہ آغاز ان کا یہ کہ یومنون بالغیب اور انجام ان کا یہ وبالآخرت ہم یوقنون وہ غیب پر بھی ایمان رکھتے ہیں آخرت پر ان کا ایقان ہے اور بغیر ایقان آخرت اور بغیر ایمان یوم آخر پر ایک ایسی کمی پیدا ہو جاتی ہے انسان کی
कि इंसानियत ही में ईमान और इस्लाम का जिक्र तो दरकनार, इंसानियत ही में कमी ऐसी पैदा हो जाती है कि वो अपने आप को फिर जुल्म से बाज नहीं रख सकता। जहां ये ख्याल यकीन से बदल गया कि अब कयामत नहीं है, अब रोज़े महशर नहीं है, अब आखिरत नहीं है, तो वहां फिर उसने अपना सर उठाने की कोशिश की, खुद सरी की और ये चाहा कि जिस कदर हो सके अपने इख्तदार से, अपने गलबों ताकतों कुव्वत से दुनिया को वो ले सकता है, ले ले, और उसमें फिर वो न हुकूक का लिहाज रखता है, न मजलूम का ख्याल रखता है, न किसी की परेशानी का ख्याल रखता है। एक सलावत फिक्र यह रहती है कि मेरी दुनिया मुझे मिल जाए, और यह दुनिया जबान कुरान में आजला है, ऐन अलिफ जीम लाम है, आजला है यह दुनिया, यानी उजलत से मिलने वाली, उजलत से गुजरने वाली, जल्दी से हासिल हो जाए, जल्दी से खत्म हो जाए। किसी ने मेरे मौला आका से कहा कि याली दुनिया की तारीफ कीजिए, इरशाद फरमाया तीन लफ्ज याद रखो, तगुर्रू तजुर्रू तमुर्रू। धोखा दे, तजुर्रू नुकसान पहुंचाए, तमुर्रू गुजर जाए। देखिए ये कमाल हिकमत पर इस कलाम का इजहार और कमाल ताकुल पर एक तवील तजरबों की रमजियत, ये इस काबिल है कि उसको सुनने वाले बहुत दिनों तक महफूज रखें। दुनिया की तारीफ तजुर्रू तमुर्रू, गुरूर ये दे, जरर ये पहुंचाए, छोड़ के अलाहदा भी ये हो जाए तमुर्रू। तो इस दुनिया के मुतालिक जाहिर है के बंदगान खुदा और खासाओं ने परवरदिगार इस दुनिया को वहीं तक हासिल करते हैं जहां तक इस दुनिया से दीन मिले, और जो खासाओं ने खुदा की जिद हैं वो दीन को वहां तक हासिल करते हैं जहां तक उनको दुनिया मिले। ये गुफ्तगू थी कल, फिर ये सिलसिले कलाम है। इरशाद में दाहू या अम्मार फइन्नहु लम याकुज मिनद्दीन इल्ला मा क़ारबहु मिनद्दुनिया। अम्मार मुग़ैरतुन शोबा को छोड़ो, उससे बहस में न उलझो, वो दीन को वहां तक ही कबूल करेगा जहां तक उसको दुनिया मिल सकती है, इसके अलावा वो दीन की परवाह नहीं करता। ये एक अमली जिंदगी का पहलू है जिसको हम अपने रोजाना तजरबे में आज अपने से करीब तर पाते हैं, इस तरीके फिक्र को कि दीन का नाम वहीं तक है जहां दुनिया है, जहां दुनिया है। मुस्लिम बादशाहों की ऐश पसंद जिंदगी से कौन नावाकिफ है, बनी उमैया का पूरा दौर गवाह है, बनी अब्बास का पूरा दौर गवाह है, और फिर आगे बढ़कर
جہاں تک ترکان تاتار و ترکان آل عثمان ہے، یہی ایک کیفیت رہی کہ وہ چاہتے تھے کہ ناز و نعمت میں نہ صرف پلیں بلکہ دنیا کی ہر نعمت کو اپنا کر رکھیں اور زندگی میں عیش ہی عیش ہو، اور دین کو اس لیے استعمال کرنا چاہتے تھے کہ وہ دین ان کی عیش پسندی پر شریعت کی مہر لگا دے، اور اسی طرح سے قاضی القضات کا تقرر کیا جاتا تھا، اسی پر حضرت ابو یوسف حلت و حرمت کے فتوے دیتے تھے، اور یہیں سے فقہا پادشاہوں کی چشم و ابرو کی جنبش پر شریعت کے احکام کو بدلتے ہوئے پائے جاتے تھے، فقط اس لیے کہ وہیں تک دین لو جہاں تک کے دنیا ملے، اور اگر نہیں تو پھر ہم نے خود دیکھا کہ سب کچھ صحیح، ان کو کوئی کام نہیں تھا اللہ کی بندگی سے، کوئی کام نہیں تھا ان کو مظلوم کی فریاد رسی سے، مگر ایک بات آپ نے دیکھی ہوگی کہ کسی تاجدار نے بنی امیہ کے، بنی عباس کے، آل عثمان کے، ترکان تاتار کے کسی بادشاہ نے تخت پر بیٹھنے کے بعد یہ نہیں کہا کہ میں مسلمان نہیں ہوں، وہ نہیں کہہ سکتا تھا، اس لیے کہ یہ لفظ اسلام میں تخت ہے، جب وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ میں مسلمان نہیں ہوں تخت چھن جاتا ہے، وہ دن اور آج کا دن، اب بھی کسی نہ کسی طرح سے اسلام، کسی نہ کسی طرح سے قرآن درمیان میں آ ہی جاتا ہے، وہ کسی اور عزم کے ساتھ صحیح، وہ کسی اور عزم کے ساتھ صحیح، مگر فقط اس لیے کہ اسلام کو رکھو ساتھ تاکہ یہ دنیا ملے. اگر آج کوئی یہ کہہ دے کہ نہیں ہم اسلام کو نہیں مانتے، تو ظاہر ہے کوئی کسی کو اپنا قائد بنانے کو بھی تیار نہیں ہوگا، کوئی کسی کو اپنا رہبر بنانے کو بھی تیار نہیں ہوگا، جب یہ طے ہوا کہ مملکت اسلامی ہے، اور جہاں جہاں یہ مملکت اسلامی تھی تو وہیں یہ تصور بھی تھا کہ قائد، رہبر، عامر، بادشاہ جو بھی ہو وہ مسلمان رہے. تو وہاں اسلام اسی حد تک تھا کہ کرسی رہے، وہاں اسلام اسی حد تک تھا کہ اقتدار رہے، اور ہم نے بھی روکا نہیں، ہم نے بھی اس کی لسان استعداد کو دیکھ کے کہا لے یہ کرسی بھی اور یہ تیرا اپنا دین بھی، یہ تیرا اپنا دین بھی. من کان یرید العاجلتا اجلنا له فیہا ما نشاء، یہ عجیب آئے وافی ہدایہ ہے، جو جلد ملنے والی دولت کا طلبگار رہتا ہے، عاجلہ کا طلبگار رہتا ہے، ہم اس کو اجلت سے دیتے ہیں، دیر نہیں کرتے. ممکن ہے مظلوم کی فریاد دیر میں جا کے اثر پیدا کرے، ممکن ہے غریب کی دعا دیر میں جا کے مستجاب ہو، ممکن ہے کہ آہ یتیم کا اثر دیر میں پایا جائے، مگر جب لسان استعداد سے کوئی دنیا مانگتا ہے اجلنا لہو، ہم بھی تعجیل سے دے دیتے ہیں، فیہا ما نشاء لمن نرید، جس کے لیے ہم ارادہ کر لیتے ہیں، ولیکن ما لہو فی الآخرت نصیب، اس کے لیے آخرت میں کچھ حق نہیں رہتا، اس کو آخرت میں پھر کچھ نہیں، ثم جعلنا لہو جہنم یصلاها مذموما مدحورا، ہم اس کو آخر میں تو وہیں بھیجیں گے جہاں اس کا مقام ہے، اس لیے کہ اس نے عاجلہ کو حاصل کیا تھا، آخرہ کو نہیں مانگا تھا. اب اسی مزاج کے ساتھ ایک دوسری آیت ہے سورہ شورا میں، وہ آیت بھی بڑی اہم ہے، اور اس آیت کے لیے شاید پھر کوئی اور وقت مناسب ہوگا کہ پوری آیت پڑھی جائے، مگر یاد رکھیے ارشاد ہوا من کانا
युरीदु हर्सल आखिरते नजिद लहू फी हर्से ही। हर्स खेती, है रे से हर्स खेती जराअत, जो आखिरत की खेती मांगता है हम उसको इजाफा करके देते हैं। नजिद लहू, एक मांगे तो दो दें, कुछ मांगे तो सिवा दें। मन काना युरीदु हर्सल आखिरते नजिद लहू फी हर्से। ओ मन काना युरीदु हर्सल दुनिया, और जो दुनिया की खेती मांगे नूते ही मिनहा मिनहा, उसमें से कुछ दे देते हैं कुछ। वलैस लहू फिल आखिरत मिन नसीब, आखिरत में फिर उसका कोई हिस्सा नहीं है, यहीं ले चुका यहीं ले चुका। तो आपने देखा जो यहां लेके गए, जो यहां लेके गए आखिरत में उनका हिस्सा क्या है? अगर कुरान पर ईमान है, अगर कुरान पर ईमान है तो कुरान कह रहा है मा लहू फिल आखिरत मिन नसीब। और जो यहां ये कह के गए इन्नी तल्लक तो के सलासा, मैंने तुझको तीन मरतबा तलाक दी है दुनिया, या दुनिया गुर्री गैरी तगुर्रू, धोखा देती है ये दुनिया तगुर्रू। पहले ही मंजिल पे कहा गुर्री गैरी, मेरे गैर को धोखा देना, मेरे गैर को, ये नहीं कहा कि मुझको धोखा न दे, नहीं, तू मुझको भी धोखा न दे सकेगी और जो मेरे दामन से लिपट जाए उसको भी धोखा न दे सकेगी। या दुनिया गुर्री गैरी वैनी तल्लक तो के सलासा, मैंने तीन तलाकें तुझे दी हैं, तीन तलाकें दी हैं। किसी मंजिल पर मैंने अपने अहबाब की एक महफिल में इसकी वजाहत की थी कि पहली मंजिल वो कि जहां खुद शकशकिया में कहते हैं कि मैंने इतनी देर सब्र किया कि किसी ने अपनी राह ली, फिर उसके बाद एक और दौर आया, मैंने दोबारा दुनिया को तलाक दी, उसके बाद तीसरा दौर आया, मैंने तीसरी मरतबा तलाक। मतलब ये है कि तीन जुदा जुदा महफिलों में तलाक है, एक मजलिस में तीन तलाक नहीं है। बहुत अरसे के बाद एक एक, एक अगर तीन बरस के बाद दिया तो एक बारह बरस के बाद, एक और दस बरस के बाद, क्या तीन मरतबा मैंने दुनिया को तलाक दिए अब भी मुझे धोखा देगी? क्या दुनिया गुर्री गहरी फैनी तल्लक तो के सलासा। अली ही की जबान से ये जुमला निकल सकता था, बजुज अली के कोई और नहीं कह सकता था वो कि जिसके वारदात नफसी बतला रहे हैं, वारदात नफसी बतला रहे हैं कि किस तरह छोड़ के दुनिया को आए, किस तरह छोड़ के दुनिया को आए। आखिरी मरतबा तलाक जब दी तो ये कहते हुए निकले फयाओ लल्लाह वली शूरा, हाय अली और शूरा, अली और शूरा। खैर, ऐसा मालूम होता था, ये अमीरुल मोमिनीन के जुमले, ऐसा मालूम होता था, मेरे तसलसुल फिक्र को याद रखिए, कअन्नहुम لم يسمعوا كلام الله حيث يقول, ऐसा मालूम होता था कि उन्होंने अल्लाह के कलाम को सुना ही नहीं, और वो कलाम इलाही ये था क
کہ تلک الدار الاخرہ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین. سورہ قصص کی آیت پڑھی اور کہا کہ یہ دار آخرت جو ہے یہ ان کے لیے ہے جو دنیا میں علو نہ چاہیں, جو دنیا میں بلندی نہ چاہیں, جو دنیا میں غرور نہ کریں, جو دنیا میں فساد نہ کریں, اور عاقبت تو متقین ہی کے لیے ہے. یہ خطبہ شقشقیہ کا آخری حصہ ہے. کأنہم لم یسمعوا کلام اللہ حیث یقول تلک الدار الاخرہ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین ولکن واللہ قد سمعوها. لیکن خدا کی قسم یہ اس آیت کو سن چکے تھے, وہ وعوہا اور ان کے حفاظ کو یہ آیت یاد تھی. فقط سنا نہیں تھا, آیت یاد بھی تھی. ولیکن حلیت دنیا فی اعینہم و زبرجہا, لیکن دنیا نے ان کی آنکھوں کو چکا چون کر رکھا تھا, دنیا نے ان کی آنکھوں میں ایک ایسی غفلت پیدا کر دی تھی کہ فقط اس روشنی کے پیچھے یہ آنکھیں جا رہی تھیں اور دنیا کے نقش و نگار پر ان کی آنکھیں جمی ہوئی تھیں. اور میرا عالم یہ تھا کہ واللہ ھذا دنیاکم عندی از حد من افتتان, اور خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں علی کی جان ہے, جو دانے کو شگافتہ کرتا ہے اور اس نے سے پودے کو پیدا کرتا ہے, جس کے قبضہ قدرت میں یہ سب کچھ ہے, میں اپنے لیے یہ کہتا ہوں کہ ان ھذا دنیاکم, یہ تھی تمہاری دنیا, علی کے پاس بکری کی چھیک سے زیادہ وقت نہیں رکھتا. یہ مثال عجیب مثال ہے, عجیب مثال ہے, بکری کی چھینک سے زیادہ میرے پاس تمہاری اس دنیا کی قدر نہیں ہے. تم مجھے دیکھ رہے ہو تو ظاہر ہے, ظاہر ہے کہ کسی مفکر نے, کسی مبصر نے, کسی محدث نے اور کسی نقاد نے امیر المومنین کے ان جملوں پر اعتراض نہیں کیا, کہ علی نے مبالغہ کیا, علی نے خود ستائی کی, علی نے تعلی کی. نہیں, یہ سچ ہے کہ دنیا یہ کہے کہ علی پہلے مسلم نہیں ہے. علی کے لیے یہ موقع ہے کہ دنیا کہے کہ علی کے فضائل کیا ہیں, اور بھی لوگ تھے, مگر جب علی مقام جلال میں آ کر خود اپنا تعارف کرتے ہیں تو کسی کی مجال نہیں ہوتی ہے کہ اس وقت علی کے مقابل میں کھڑا بھی ہو. اور اسی مقام پہ ابن ابی الحدید کا ایک شعر یاد رکھیے, عجیب و غریب شعر ہے, وہ فاض علی جن بالغلا فوضہا بہی, اور علی بلندیوں پر گئے مگر علی کے بلندیوں پر جانے کی وجہ سے بلندیوں کی عزت نہیں ہے. فوز و حاب ہی بلندیوں کو عزت ملی کہ علی سے نسبت پا گئی. دیکھیں فوز و حاب ہی اولا اولا وہ فوز علی جن بالعلا فوز حابہی, یہ اولا علی سے منصوب ہو کر عزت پایا. فکل الى کل مضاف و منصوب, اور ہمیشہ بلندی بلندی ہی سے اضافت پاتی ہے اور نسبت پا کر کمال حاصل کرتی ہے. یہ ابن ابی الحدید ہیں جو کہتے ہیں کہ اچھائیوں کو اگر ہم علی سے منصوب کریں تو وہ اچھائیوں ہی کا کمال ہے, علی کا کمال نہیں ہے. تو ایسی منزل پر جہاں دنیا کے متعلق امیر المومنین یہ ارشاد فرمائیں کہ تمہاری یہ دنیا میرے پاس بکری کی چھینک سے زیادہ عزت نہیں رکھتی, میں نے اس دنیا کو چھوڑ دیا, میں نے اس دنیا کو چھوڑ دیا, کبھی اس دنیا کی پرواہ نہیں کی, کبھی اس دنیا کی پرواہ. مگر کیا اس دنیا کو چھوڑنے میں علی رہے حق سے ہٹ گئے؟ علی رہے حق سے ہٹ گئے؟ نہیں,
अली ने अपना हक छोड़ा। देखिए बड़ी अजीब बहस खुल जाती है। इस दुनिया को छोड़ने में क्या अली ने ये ऐलान कर दिया कि मैंने अपना भी हक छोड़ दिया, ले जाओ। नहीं, अमीर मोमिनीन ये फरमाते हैं कि नहीं, मैंने दुनिया को छोड़ा है मगर मेरा हक है, मेरा अपना है, मेरे खुदा का अतिया है और वो किसी के कब्जे में और किसी के गलबे से मुतासिर होने वाला नहीं है। आपने देखा इस मंजिल पर अब चौथी मंजिल थी, तीन तलाकें खत्म हुई और चौथी मंजिल पर अमीर मोमिनीन के लिए इजमा साबित हुआ। तो ऐसे मौके पर तलहा और जुबैर दोनों आए ये हजरात, उन्होंने कहा कि हम नहनो नुबायो का अला इन शुरकाओ का फी हादल अमर, हम एक शर्त पर बयात कर लेते कि आप अपने अम्र में हमको शरीक कीजिए। देखिए दुनिया को छोड़ने वाला अगर कोई सूफी होता कोई अगर वजद कैफ कम के आलम में होता तो उसका जवाब कुछ और होता। उन्होंने कहा कि हम इसके लिए तैयार हैं कि आप हमको अपने अम्र में शरीक कराइए, इन नानुबायों का हम तुम्हारी बैत करने के लिए तैयार हैं। तो हमें ला हरगिज नहीं, तुम अम्र में शरीक नहीं हो सकते। वलाकिन्नकुमा शरीकाने फिल कुव्वते वल इस्तेता, लेकिन तुम शरीक बनो मेरे मदद पहुंचाने में और कुमक करने में ताकि मैं हक की मंजिल तक लोगों को पहुंचाऊं। तुम अम्र में शरीक नहीं है मेरे। उन्होंने कहा अम्र में शरीक कीजिए। तो देखिए यही आवाज बुलंद हुई थी ओहद में, यही आवाज बुलंद हुई थी ओहद में। रसूल ने कहा घाटी को छोड़कर न हटो, मर जाओगे। लोगों ने पैगंबर की आवाज पर ध्यान नहीं दिया, नतीजा ये हुआ कि माल गनीमत की धुन में फौज दौड़ पड़ी और दुश्मन ने पलट के हमला कर दिया। दुश्मन ने हमला किया, बड़ा अजीब हमला था, सदा आदमी मारे गए, रसूल जख्मी हो गए और कोई भी नहीं था, कोई भी नहीं था। नमाज जुमा में फिर भी गिनती मिल गई, हुनैन में गिनती मिल गई, ओहद की गिनती आज तक नहीं है। क्या था कौन, ये बुखारी के अल्फाज हैं, था कौन नहीं मालूम। और ऐसे मौके पर जब वक्त गुजरा, किसी ने कहा एक दिन, किसी ने कहा दो दिन, किसी ने कहा तीन दिन के बाद सब जमा हुए तो सबों ने कहा अल्लाह के रसूल इसीलिए कहते थे हल्लना मिनल अम्र मिन शय, आपके अम्र में हमारा दखल नहीं है क्या? ये आप जो कभी कभी पहेलियां बुझवाते हैं, कभी कभी जो आप मुअम्मे हमारे सामने पेश करते हैं घाटी को न छोड़ो वरना मर जाओगे, आपको तो साफ साफ कहना चाहिए था तुम घाटी से आगे बढ़ोगे, दुश्मन पलट के हमला कर देगा, तुम माले गनीमत से जाओगे। आपको तो इतना तफसील से देके हमसे राय भी लेना है। इरशाद फरमाया मैं इसलिए नबी नहीं हुआ कि तुमसे राय ले। बहुत अजीब बात, हल्लना मिनल अम्र मिन शय, क्या आपके अम्र में हमारा दखल नहीं है? कुरान कुल इन्नल अम्र कुल्लहू लिल्लाह, कह दो अम्र अल्लाह के लिए है। तो या तो अम्र को मांगा रसूल से या फिर अम्र को मांगा अली से। दुनिया जान रही थी कि साहेब अम्र कौन है।
हर कसो नाकस से अम्र नहीं मांगते, जो साहेब अम्र होता है उसी से अम्र में शिरकत मांगते हैं। तारीख इस्लाम का कोई सफा उलट के बतलाइए कि किसी और से किसी ने अम्र में शिरकत मांगी हो। ये तो कार्य खुदाई है, यहाँ तो दुआ करनी पड़ती है। वशरी गूफी अमरी, यहाँ दुआ करनी पड़ती है। रब इशराहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक्दतम मिन लिसानी यफ़्क़हू क़ौली वज़अल्ली वज़ीरन मिन अहली हारून अक़ीदु बिही अज़री वशरी गूफी अमरी। उसको मेरे अमर में शरीक कर। उसी तसूल का या मूसा, मूसा ये आबाद भी कबूल। तो अम्र इलाही में कोई अगर शरीक किसी को बनाना चाहे तो चूंकि साहेब इज़्न मांग रहा है इज़्न, इसलिए उसी को इज़्न मिलता है। अगर वो अपने माबूद से इजाजत ले कि मैं शरीक करूं और फिर यह बतलाए कि क्यों जरूरत है, क्यों जरूरत है। मूसा ने बतलाया, मूसा ने बतलाया कि मैं ताकत चाहता हूं, मैं कुव्वत चाहता हूं, जबान में लुकनत है। वहलुल उक्दतम मिन लिसानी यफ़्क़हू क़ौली, परवरदिगार मैं तन्हा हूं, तन्हाई से घबराता हूं। जाहिर है कि इन बातों का ख्याल ज़ाती वाजिब ने भी किया और कहा अच्छा अच्छा दोनों से एक ही काम लेंगे, हमने शरीक कर दिया, हमने शरीक किया। मगर जब साहिब आम्र से ओहद में कहा गया कि हल लना मिन अल-अम्र मिन शय, आवाज दी गई खुद इन अल-अम्र कुल्लहू लिल्लाह, और जब साहिब आम्र से चौथी खिलाफत में कहा गया कि इन्ना नुबायो का अला इन्ना शुरकाओ का फी हाज़ अल-अम्र, हम इस तरह से बयत करने के लिए तैयार हैं कि इस अमर में शरीक हो जाएंगे। फरमाया अल्लाह तुम नहीं शरीक हो, तुम शरीक नहीं हो सकते। मैं किसी के मशवरे पे नहीं चलता हूं, मैं किसी के मशवरे पे नहीं चलता हूं। अगर मुझे जरूरत होगी मैं भी दुआ करूंगा, अगर मुझे जरूरत होगी मैं भी दुआ करूंगा, मगर मुझे क्यों जरूरत हो। जबान में लुकनत तो है नहीं, वजदुद बही अज़री, मूसा ने कहा था मेरे हाथ तो कमजोर नहीं। अगर तुमने बद्र की लड़ाई देखी है 17 रमजान की, तो सिफीन और नहरवान में भी 63 बरस की उम्र में मेरी जंग को देखो और फर्क तो बतला दो कि अली में कमजोरी आई। नहीं, तुम्हारा तो ये आलम है क्या यकूलून, इनका नहाजा कूतब अबी तालिब, मैं सुन रहा हूं, मैं जान रहा हूं, और मेरे कानों तक ये आवाज आ रही है कि लोग कह रहे हैं कि अगर यही गिजा रह गई अली की, इसी तरह से अगर सूखी चौकी रोटी के टुकड़े खाते रहे, इनका नहाजा कूतब अबी तालिब, अगर अबू तालिब के बेटे की यही गिजा रह गई, फकत काद अनिल किताल, अब ये लड़ाई के काबिल नहीं रहेंगे। इरशाद फरमाया वल्लाही खुदा की कसम, खुदा की कसम, लौ तज़ाहरतिल अरब अला क़िताली लमा वल्लैतु अन्हा, अगर ये पूरा अरब मिलके मुझे अकेले से लड़ने के लिए आए तो मैं मुंह नहीं मोड़ूंगा। तो आपने मुलाहिदा फरमाया कि अली आमादा नहीं है कि किसी को अपने अमर में शरीक करे, और इसी तरह जिसको रसूल ने वारिस किताब बनाया और जिसको अहद सकलायन बनाया,
वो हर दौर में वो कोई भी सही वो इस बात के लिए आमादा नहीं है कि किसी फकीह को शरीक बनाए, किसी मुहद्दिस को शरीक बनाए, किसी साहेब मकतब फिका को शरीक बनाए का कोई जरूरत, कोई जरूरत नहीं है। मुझसे मेरे पदर बुजुर्गवार ने कहा, उनसे उनके पदर बुजुर्गवार ने कहा, उनसे उनके पदर बुजुर्गवार ने कहा, उनसे अल्लाह के रसूल ने कहा, अनबी अनजद्दी अन रसूलिल्लाह। मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं है, मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं है। न कमजोरियां हैं, न कोताहियां हैं, न किसी मौके पर यह फिक्र है कि अगर मैं मदद न लूंगा तो तनहा रह जाऊंगा। मुझे किसी की परवाह, मुझे किसी की परवाह नहीं है। अमीर मोमिनीन ने कहा जाओ जाओ, तो गए और एक तीन दिन पहले का किस्सा, बात की मैं बात, दोनों अशरे मुबशरा में हैं, दोनों अशरे मुबशरा में हैं, यानी जिनके लिए जन्नत की बिशारत दी गई, और दोनों का अंजाम एक ही जंग में, यानी नाकेसीन की मंजिल पर दोनों का। और फिर किसी ने भी यह नहीं कहा कि लश्कर ने मारा, यही कहा गया कहीं से तीर आया और बस इसके सिवा कुछ। मगर जब नजा के आलम में झिझोड़ के पूछा, अरे कुछ तो बता, तुझे कुछ खबर है कहां से तीर आया, अगर से लश्कर से इतनी दूर है का मैं देख रहा था, अली मार रहे थे। ये बातें समझ में नहीं आती है, ये बातें समझ में नहीं आती है, अली तो बहुत दूर है मैदान में। कहा तुम क्या जानो, मरने वाले की निगाहें बहुत तेज होती है, यहाँ जो मर रहा है अली मार रहा है। आपने कहा जिसके पास इतनी ताकत हो, इतनी कुव्वत हो, वो किसी को क्यों शरीक बनाए, वो किसी को क्यों शरीक बनाए, वो सिर्फ इतना कहता है मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। उससे अली ने हुनैन को खत लिखा कि मुझे मालूम हुआ है कि तुम को बाग नौजवानों ने खाने का बुलाया था और बड़ा अच्छा दस्तरखान बिछाया था और तुम खाने के लिए गए थे। तुमको क्या इसका यकीन था कि उस दिन तुम्हारे शहर में कोई भूखा नहीं था, तुम उस दस्तरखान पे गए और उस मुल्क में गए जहाँ आइलहुम मदफूबुन व गनीयहुम मदऊ, जहाँ दौलतमंद को तो खाने पे बुलाया गया था और जहाँ का गरीब फाके कर रहा था। तुमने कभी अपने जमाने के इमाम को देखा दावतों में जाते हुए? देखिए याली की जिंदगी है, अमीर मोमिनीन के मुताल्लिक किसी ने नहीं कहा है कि दावत में जाते थे। यह एक अजीब तारीख है, किसी मकाम पर बतला दे। क्या तुमने कभी मुझे देखा? नहीं, तुमने मुझे नहीं देखा होगा। तो याद रखो अला लिकुल मामूम इमामन यक्तदी बिही व यस्तदी बिनूर इल्म, हर मामूम के लिए एक इमाम होता है कि जिसके नूर से वो कस्बे जिया करता है, वो जिसके नूर से कस्बे जिया करता है। अला व इन इमामकुम, और ये जान लो कि तुम्हारा इमाम कद इक्तफा मिन दुनियाहू बितिमरई व मिन तुमही बिकुरसई, तुम्हारे इमाम ने इस दुनिया में से दो पैराहन लिए, दो जौ की रोटियां ली, दो पैराहन लिए, दो जौ की रोटियां ली। अला व इन्नकुम ला तक्दरून अला ज़ालिक, लेकिन मुझे मालूम है कि तुम इस पर कुदरत नहीं रखते। कैसा कोई शरीक बनाए, खुद वजाहत कर रहे हैं, इन्नकुम ला तक्दरून अला ज़ालिक, तुमको कुदरत नहीं है इस बात पर कि तुम भी दो जौ की रोटियों पर इक्तफा करो और दो पैराहन पर इक्तफा करो। वलाकिन आइनूनी बेवरइन व सिदाद व इफ्फतिन व इश्तिहाद, लेकिन अली की मदद तो करो तकवा में, अली की मदद तो करो सिदाद में,
अली की मदद तो करो क़याम आदल में। क्या तुम ये समझते हो कि अली के पास कुछ नहीं था? ये अली तुम्हारी तरह से नाज़ो नेमत में नहीं पल सकता था। वल्लाहि कानत फी अयदीना फदक, खुदा की कसम हमारे हाथों में फदक था। ये अमीरुल मोमिनीन वल्लाहे के साथ कहते हैं कि हमारे हाथों में फदक था तो वो चार खजूरों का बाग नहीं था, चार खजूरों के दरख्तों का। वो इतनी बड़ी आमदनी की जमीन थी कि जब वहां से ऊंटों पर लड़े हुए और अंबार किए हुए फिदक से सामा होने माँ हसल आती, गेहूं आता, जौ और बहुत सी चीजें, तो लोग मदीने से बाहर निकल पाते देखने के कि क्या सामान आया। और जैसे ही आता तकसीम शुरू होती और तकसीम ऐसी होती कि दो चार दिन के बाद फिर यह आवाज बुलंद होती कि या अली चादर ले जाओ, शमून के पास चादर ले जाओ। वल्लाही कानत फी अयदीना फदक, खुदा की कसम हमारे हाथों में फदक था। मा अदल्लत हुस्समा, जिसने आसमान ने साया किया था। ये जुमले को मैं फिर दोहरा रहा हूं, वल्लाही खुदा की कसम, रसूल ने हमको फिदक दिया था। आपने सोचा इश्तराकियत इस्लाम में कहीं नहीं है? जाती मिल्कियत की कहीं इस्लाम ने रद्द नहीं की है? जाती मिल्कियत की इजाजत दी, इसी शर्त पे इजाजत, वह मिम्मा रज़क़ना हूं यून सकूं, कि जो रिस्क देते हैं उसमें से वो इन्फाक भी करते हैं, उन्हीं को देते हैं जो इस तरह से खर्च करते, और जो खर्च नहीं करते फिर उनके हाथ से छीन के दूसरों को दे देते हैं। तो इस तरह से इशारा है, वल्लाहि कानत फी अयदीना फदक। तो मिल्लत इस्लामिया के वो अरकान के जो दामान अली से वाबस्ता हैं, इस इल्म के बावजूद के इस घराने में फिदक था, फिर तो वो कभी गुफ्तगू नहीं कर सकते कि हम जाती मिल्कियत के कायल नहीं है। जाती मिल्कियत कुरान मजीद ने हर मुसलमान के लिए बाईस फख्र बना दी, बशर्ते के मर्जी इलाह पर इस अमानत को वो साफ करे। गुफ्तगु यहां तक पहुंचे, हमारी अता में कमी नहीं। आइए, मन का ना युरीदुल आजलत अज्जलना लहू फीहा मा नशा, जो आजला को मांगे जल्दी से हम दे देते। और मन का ना युरीदुल आखिरत, और जो आखिरत का तालिब होता है, जो अपने अंजाम को बेहतर बनाना चाहता है, हम उसको आखिरत देते हैं। आखिरत देते हैं, दुनिया मांगता है दुनिया देते हैं, आखिरत मांगता है आखिरत। कुल्लन्नु मिद्दु हाउलाए व हाउलाए, हम इनकी भी मदद करते हैं उनकी मदद। कुल्लन्नु मिद्दु हाउलाए व हाउलाए, वो मां कान आताओ रब्बे का मंजूराओ, और तेरे रब की अता मुकय्यद नहीं है। महजूर यानी उस अता को कोई घेर नहीं सकता। अताए गैरे महजूर, कुरान मजीद में दो मकाम पर अता का जिक्र है, एक अताए गैरे मजजूज, मीम जीम जाल वाव जाल, ये है मीम है वात वाव है। अताए गैरे महजूर, अताए गैरे मजजूज वो अम्मल लजीना सुएदु फिल जन्नत मादामत समावातु वल अर्द, जो नेक हैं वो रहेंगे जब तक के समाए फैजो अर्ज कबूल बाकी है, जन्नतों में रहेंगे। जब तक के समाए फैजो अर्ज कबूल बाकी है, खालिदीन फीहा, हमेशा के लिए जन्नतों में रहेंगे। उसके बाद इरशाद फरमाया अताउन गैर मजजूज,
یہ وہ ہماری عطا ہے جو منقطع نہیں ہے. یہ غیر مجزوز کہا کہ عطا غیر منقطع. وہ کہا عطا غیر محظور وہ عطا جس کو کوئی گھیر نہیں سکتا. کہ جو مانگتا ہے اس کو دیتے ہیں. فرعون مانگے, موسیٰ مانگے, نمرود مانگے, ابراہیم مانگے, جو بھی مانگے زبان استعداد سے روکتے نہیں ہیں کہ کل کے روز وہ کہیں ہمارے سامنے حجت نہ کرے قیامت کے دن کہ ہم نے مانگا تھا, ہم نے مانگا تھا مملکت دنیا کو, اگر ہماری مراد براتی تو تیرے نبی کی ایسی خدمت کرتے. دیکھے حجت کو خطا کیا, دیکھے حجت کو خطا کیا, دیکھے زبان کو خطا کیا, اور کہا کہ اتنی دولتیں بھی ملی پھر بھی تم نے نعمت کی قدر نہیں کی. آغاز خلقت سے ہے, حیات دی پہلی عطا, پہلی عطا حیات دی. اسی واسطے آپ کو ایک حکم ہے آپ کے امام کا اور چھٹے امام کا, ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ہمارا ذکر سنو اور ایک محبت سی محسوس کرو تو بے اختیار شکر کرو کہ اللہ نے تمہاری طینت کو پاک کیا ہے. یہ بڑی نعمت ہے, یہ بڑی عطا ہے کہ خلقت دی, طینت کو پاک کیا, طینت کو پاک کیا, آخر کلام طینت کو پاک کیا, اور ان سے وابستہ کر دیا کہ کیا دنیا کے پیچھے جاتے ہو, دنیا کے پیچھے کیا جاتے ہو, سلمان کو دیکھو, ان مسلمانوں کے میری کردان درمدائیں ہم جو سلمان بودان, بادشاہ بود و سامانے نداش, دستے ہو جستے کو قرآن نداش. مدائن کا سلطان ہے سلمان, سلمان اور پھر زنبیل بافی ہے. اپنی قوت لا یموت اپنی محنت سے حاصل کر رہے ہیں. لوگوں نے کہا کیا بیت المال میں تمہارا حق نہیں ہے, کہا ہوگا, میں نے اس کو بھی راہ حق میں دے دیا. تو دیکھا آپ نے, غلام اس طرح سے دنیا لٹاتا ہے. تو آقاؤں کا کیا تذکرہ, آقاؤں کا کیا تذکرہ. لوگوں نے کہا ابو ذر کیا ہو, کوئی اور مقام نہیں ہے جانے کو, کہا نہیں میں نے خود دعا کی تھی, ایک ایسا مقام مجھے ملے کہ جہاں غذا کچھ نہ ہو, کھانے کو کچھ نہ ہو. ربضا بھیجے گئے, ابو ذر گئے, ابو ذر گئے تو مولا نے کہا اچھا ابو ذر اچھی جگہ جا رہے ہو, دنیا ڈر گئی اپنی دنیا کے لیے, تم ڈر گئے اپنے دین کے لیے. ان دنیا خافوک علی دنیاہم وقفت لہم علی دینک, یہ دنیا والے ڈر گئے کہ کہیں تو ان کی دنیا کو نہ چھین لے, اور تو ڈر گیا ابو ذر کہ کہیں یہ لوگ تیرا دین نہ چھین, اس لیے تو نے مفارقت اختیار کی, دنیا سے جدائی اختیار کی, کیونکہ جان رہے تھے کہ تیرے نشر و اشاعت کے محکمے نے یقیناً ان کی دنیا کو حیرانی میں ڈال دیا ہے, اور تو یہ جان رہا تھا کہ کہیں ان کی صحبتوں سے تیرا دین متاثر نہ ہو جائے, اس لیے ایک گوشہ عافیت تم نے پسند کیا. دیکھا آپ نے, یہ کون ہے, یہ ابو ذر, یہ ابو ذر. میں سام کھجور بیچتے ہیں اور صبح سے لے کے شام تک کھجور کی دکان پر بیٹھتے ہیں, اور کبھی کبھی ناف سے یہ کہتے ہیں کہ جب تھک جاتا ہوں تو میرا مولا آ کے اس دکان پر بیٹھ جاتا. تمار تمر فروش کھجور بیچنے والا میں سم کہ ایک دن آئے, کہا میں سم صبح سے بیٹھے ہوئے ہو, کہا مولا, کہ جاؤ گھر جاؤ میں بیٹھوں گا تھوڑا. علی تول رہے ہیں کھجور, علی تول رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ اس میسم کا یہ عالم ہے کہ صبح سے شام تک جو کچھ دکان سے حاصل کیا گھر میں اتنا لے گئے, اتنا لے گئے کہ گویا ذرا سا, ذرا سا زندگی کو بچوں کی سہارا ملے. اہل عیال نے شکایت بھی کی, دکان پر تو بکری زیادہ ہے, کہاں ہے, مگر خلق خدا کی پریشانی بھی زیادہ ہے, غریبوں کی حیرانی بھی زیادہ ہے, یتیموں کی آہیں بھی زیادہ ہیں,
बेवा औरतों की फरियादें भी ज्यादा हैं, तुम नहीं सुनते। ये वो मैं समय कि जिनसे एक दिन मुस्कुरा के कहने लगे क्या होगा उस दिन जिस दिन तुमको दार पे लटकाया जाए। कहा मुझे दार पे लटकाया जाए? कहां? कहा आपकी मोहब्बत में? कहा? कहा फिर इससे बेहतर क्या है? इससे बेहतर क्या है? कहा क्या होगा? कहा हाथ पांव काट दिए जाएं, जबान काट दी जाए और तुम मर जाओ। मगर तुम उस वक्त तक नहीं मरोगे जब तक जबान नहीं काटी जाएगी। इब्न ज़ियाद ने कहा बताओ कैसी मौत कबूल करते हो? कहा वही मौत जो मेरे मौला ने कहा। कहा वो मौत तो नहीं आएगी। कहा तेरी मर्ज़। कहा मैं हाथ पांव काटूंगा, जबान नहीं काटूंगी। हाथ पांव काट दिए और दार पे लटका दिया और कटे हुए हाथ पांव के साथ मैं सम पुकार रहे अब भी आओ अली के फजाइल खुल्ला। लोग जोग जोग दार के नीचे जमा हुए। कहा मैंने सुना, खुदा की कसम मैंने सुना, सुनो लिखो। अली ऐन फजल है, अली ऐन जोहद है, अली ऐन तकवा है, अली ऐन इल्म है, अली ऐन शिजात है। लोगों ने इब्न ज़ियाद का गजब हो गया, उसकी जबान क्या खुली है। वो तो फजाइल को इस तरह से बयान कर रहा है कि जैसे सही माना में तेरी जड़ें खोखली हो रही है। कहा काट दो जबान। जबान काटने के लिए जल्लाद आया। कहा क्या है? कहा जबान काटना। कहा पहले ही कहता था मेरा मौला झूठा नहीं है। मेरा मौला गलत तो नहीं है? आपने देखा ये वो लोग हैं जो दामन से लिपट गए और जिन्होंने ये तय किया कि हमको दुनिया नहीं आखिरत चाहिए, आखिरत चाहिए और आखिरत की तलब में रहे। आज इलाह को छोड़ा और आखिरत हासिल की तो मैं सम भी जी रहे हैं, सलमान भी जी रहे हैं, अबू जर भी जी रहे हैं और इस तरह से कौन कौन कहां कहां जी रहा है वो तो मोहब्बत करने वाले ही बेहतर जानते हैं। गुफ्तगू खात्मे पे पहुंची। यहां से फिर सिलसिला कलाम जारी रहेगा कि क्या क्या चीजें अल्लाह ने आले मोहम्मद को अता की थी। यहीं से हम कल शुरू करेंगे। क्या क्या चीजें अल्लाह ने आले मोहम्मद को अता की थी। एक इशारा कर दूं, सैयद सज्जाद ने शाम के दरबार में खुतबा देते हुए पहला जुमला कहा, ओती तो सितन व फुज़िलना बसबा, हमको छह फजीलतें दी गई और सात बातों की वजह से हमको मुमताज किया गया। ये तफसील कल। तो इनको इतनी फजीलतें मिलने के बाद और इतने मकामात मिलने के बाद फिर किसकी मजाल, किसकी मजाल है जो इनके आस्थाने को छोड़ दे। फिर वो जो इनकी गोद में पले वो कैसे छोड़ दे, वो कैसे छोड़ दे जो इनके साथ बढ़े, वो कैसे छोड़ दे, वो कैसे साथ छोड़ दे कि जब वो पैदा हो तो इमाम ने उठा के गोद में कहा होगा बाबा आपने देखा मेरे भाई को? हाँ मैंने देखा। कहा तुमने क्या नाम रखा हुसैन इसका? कहा मैंने इसका नाम रखा अब्बास। मैंने इसका नाम रखा है अब्बास। हुसैन ने नाम रखा है। लुगत में अब्बास के माना है बिफरा हुआ शेर। अब्बास तो आपने देखा क्या दुनिया छोड़ दी अब्बास ने और किस तरह से आखिरत को लिया कि आज दूर और नजदीक से आवाज बुलंद है अस्सलामु अलैका अय्युहल अब्दुस सालेह अल मुतीउ लिल्लाह वल रसूलिह वल अमीरिल मोमिनीन, सलाम हो तुझ पर आए अब्दुस सालेह। ऐ अल्लाह की इताअत करने वाले, ऐ रसूल की इताअत करने वाले, ऐ अमीरुल मोमिनीन की इताअत करने वाले,
दुनिया छोड़ दी जिसने शब्बीर के लिए, आज सारी दुनिया उसी की है, आज सारी दुनिया उसी की है। अय अब्द सालह لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون, हमने जबूर में जिक्र के बाद लिख दिया है कि हमारी जमीन के वारिस हमारे सालेह बंदे होंगे। ये वारिस अर्थ है अब्बास, फकत इनके बाप नहीं, ये भी वारिस अर्थ है। या अली कहते हो तो या अब्बास भी कह के देखो। अगर बाप का नाम लेकर गिरते हुए लोग संभलते हैं तो बेटे का नाम लेके यतीमों के दिल को तसल्ली होती है। बेवा औरतें अपनी डरावनी रातों में सुकून पाते हैं। अब्बास क्या नाम है, क्या नाम है, और कैसी तरबियत इस बच्चे की हुई है, कैसी तरबियत इस बच्चे की हुई है। कभी ये नहीं हुआ, कभी ये नहीं हुआ कि मां ने नजदीक बुलाया हो। हमेशा यही कहा, जाओ हुसैन के पास जाओ, जाओ हुसैन के पास जाओ, मैं भी उनकी एक कनीज हूं, मैं भी एक कनीज हूं। रातों को अब्बास हुसैन इब्ने अली ही के पास सोते। एक अजीब मंजिल है मख्तल की, और मैं वहीं बे अख्तियार पहुंच गया जब 32 बरस के भाई की लाश पर पहुंचे हुसैन, तो पहला जुमला ये कहा, अब्बास मैंने तुमको सीने पे सुला के पहला। अब्बास मैंने तुमको सीने पे सुला के पहला। हमारी जाने कुर्बान, उस अजीम हस्ती पर कि जिसने इमाम की मौजूदगी में यह मकाम पाया, मेरे लफ्जों पर गौर तो कीजिए, जिसने इमाम की मौजूदगी में यह मकाम पाया। अली की मौजूदगी में सलमान सलमान है, अली की मौजूदगी में बूजर बूजर है, हुसैन की मौजूदगी में अब्बास अब्बास। वरना आफताब के सामने तारे नहीं चमकते। तारीख में जब कोई अहम शख्सियत दरमियान में आती है तो छोटी छोटी शख्सियतें काबिले जिक्र नहीं होती। इसके बावजूद हुसैन के मुकाबले में अब्बास, और फिर इनफिरादियत कि आपका भी रोजा मेरा भी रोजा, आपकी भी जियारत मेरी भी जियारत, इमाम जाफर सादिक हुसैन की जियारत को जाए अब्बास की। रावी कहता है मैं इमाम जाफर सादिक की महफिल में हाजिर था, लोग सब बैठे हुए, एक मरतबा एक छोटा सा साहबजादा खेलता हुआ आया, इमाम सादिक ताजीम के लिए खड़ा, लोगों ने हाथ जोड़ के कहा फरजंदे रसूल किसकी दाद, कहा तुम नहीं जानते ये अब्बास की औलाद में एक बच्चा, हम पे तामीम वाजिब है, औलाद अब्बास की तामीम वाजिब है। या दुनिया छोड़ दी तुमने अब्बास, अब ये सारी दुनिया तुम्हारी, आखिरत पर तुम्हारा कब्जा, दुनिया तुम्हारी आखिरत पर तुम्हारा कब्जा। आखिरी जुमले बार बार रसूल महशर में पूछ रहे हैं, जहरा नहीं आई, फातिमा नहीं आई अभी, कहने वालों ने कहा हुजूर वो सवारी आई। रसूल कुर्सी से उठे, नाके के करीब गए, पर्दाए महमिल को उठाया, बेटी ने बाप को सलाम किया, ये रूदादे महशर है और इमाम सादिक रावी है। बेटी ने बाप को सलाम किया तो एक मरतबा कहने लगे, जहरा मैं तुमको गैस के आलम में देख रहा हूं,
गजब के आलम में देख रहा हूँ। जहरा मेरी तो सारी उम्मीदें आज ही के दिन तबाह हो। जहरा आज अदल के तलबगार न बनना, आज तो शफात का दिन है। जहरा आज शफात का दिन है। तुम्हारे पास सामान क्या है? तो इमाम सादिक कहते हैं बेख्तियार का बाबा घबराने की क्या बात क्या है, मेरे बेटे अब्बास के दो कटे हुए हाथ। खुदा बंदा हमको कामिल ईमान दे, हमारे हवाइज दीनी दुनियावी बना। परवरदिगार वास्ता इसी अब्बास का,